चटा टवी गलज्वला प्रवाहपावितस थले गले वलंब लंबितां भुजंग दूंग मालिकां। ये शिवत आंडव स्तोत्र देवादिदेव महादेव के भक्त रावण द्वारविरच थे। इसका सरल भावानुवाद हमारे देश के प्रख्यात कवी, गीतकार वा मेरे अनुझ प्रे आलुक्ष वास्तों न किया है। इसके कुश लोक मैं हम सभी के कल्यान की कामना के साथ उन्हीं देवादिदेव महादेव के शिचर्णों में सप्रेम निवेदित कर रहा हूं। जिनके सज रहा है आर विश्बु जंग का तमड़ तमड़ तमरु कह रहा श्वयश्वम। तरल अनल कगन बवन धरादरा श्वयश्वम। वे नंदनी के वंदनी नंदनी स्वरूप हैं। वे तीन लोग के पिता स्वरूप एक रूप हैं। क्रिपालू ऐसे हैं कि चित जप रहा श्वयश्वम। तरल अनल कगन बवन धरादरा श्वयश्वम। है नील कंठ सौम नील पंक जा समान हैं। मनुष्य ग्याव देवता के दंड का विधान हैं। समक्ष उनके काल स्वैम भज रहा श्वयश्वम। तरल अनल कगन बवन धरादरा श्वयश्वम। सदैव सर्व मंगला कलाकशिष देवता वही विनाश काल हैं। वही जनक जनन सदा। नमंक्र तग्य प्राण यह जपे सदाश वहश्वम। तरल अनल कगन बवन धरादराश वहश्वम। विशेश हैं अशेश हैं प्रशेश हैं विशेश हैं। उनको जैसा धार ले वे उसके जैसा भेस हैं। वे नेत्र सूर्य देवता का चंद्रमा का भाल हैं। वे लैभी वे प्रलै भी वे अकाल महाकाल हैं। उसी के नाथ हो गए जो उनके साथ हो लिया। वही के हो गए हैं वे जहां सुना शिवश्वम। दमट्टमट्टमट्टमरु कहरहाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाशिवाश झाल झाल